दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल के साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो, फिक्स कर सकते हो। तो यहाँ पे अभी मैं अपने मोबाइल में कुछ भी वीडियो या फिर ऑडियो प्ले करता हूं तो मुझे कोई भी आवाज सुनाई नहीं देता है, कोई भी साउंड सुनाई नहीं देता है, स्पीकर बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। तो इसको कैसे ठीक करना है यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। एग्जाम्पल के लिए अभी मैं मान लो यहाँ पे यूट्यूब ओपन करके कोई भी वीडियो प्ले करता हूँ तो यहाँ पे मैं वॉल्यूम फुल करता हूँ, फिर भी मुझे कुछ भी सुनाई नहीं देता है। मैंने वॉल्यूम फुल करने की कोशिश की और यहाँ कुछ भी मुझे सुनाई नहीं दे रहा। तो कैसे इसको ठीक करना है यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको 5 अलग अलग चीजें बताऊंगा, वो पांचों चीजें आपको ट्राई करनी है और इस वीडियो को देखने के बाद आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल का सेटिंग ऐप ओपन करना है। सेटिंग ऐप ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग ढूंढ लेना है। आप उस सेटिंग को सर्च भी कर सकते हो, हर मोबाइल में आपको ये सेटिंग मिल जाता है। साउंड एंड वाइब्रेशन, इस सेटिंग में आ जाना है। यहाँ पे अब आपको सबसे पहला काम क्या करना है, मेक श्योर कर लेना है कि आपका मोबाइल वाइब्रेट मोड में या फिर म्यूट मोड में नहीं है। यहाँ पे आपको साउंड मोड में अपने मोबाइल को रखना है। साउंड मोड पे सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पे आपको दूसरा पॉइंट ये मेक श्योर कर लेना है कि आपका मोबाइल डीएनडी में नहीं है, डू नॉट डिस्टर्ब में नहीं है। तो आपके मोबाइल में डू नॉट डिस्टर्ब का एक सेटिंग मिलता है। अगर ये सेटिंग ऑन रहता है इस तरीके से तो आपका मोबाइल आपको डिस्टर्ब नहीं करता है नोटिफिकेशन भेज करके, कॉलिंग का रिंग सुना के। तो ये सेटिंग आपको ऑफ कर लेना है। ओवरऑल आपका मोबाइल म्यूट हो जाता है तो ये सेटिंग आपको ऑफ कर लेना है। ये दोनों सेटिंग आपको स्टेटस बार में भी दिख जाता है। यहाँ पे आपको म्यूट अनम्यूट करने का ऑप्शन मिल जाता है और डू नॉट डिस्टर्ब डीएनडी का ऑप्शन मिल जाता है। तो मेक श्योर कर लेना है कि डू नॉट डिस्टर्ब ऑफ किया हुआ है और साउंड ऑन किया हुआ है, म्यूटेड नहीं है। इसके अलावा रिंगटोन, मीडिया, इन सब का वॉल्यूम भी आपको सेट कर लेना है। तो इसी सेटिंग में साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे मेक श्योर कर लेना है कि ये म्यूटेड नहीं है इस तरीके से, और मीडिया भी म्यूटेड नहीं है। यहाँ पे आपको वॉल्यूम अपने अकॉर्डिंग मीडिया का, नोटिफिकेशन का, सिस्टम का, इन सब का सेलेक्ट कर लेना है। तो वॉल्यूम भी आपको फुल करके रखना है, मीडिया का, रिंगटोन का, हर चीज का। ये हो गया तीसरा सेटिंग। अब बात करते हैं चौथे सेटिंग की। आपको अपने मोबाइल में सेटिंग ऐप ओपन करके एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में चले जाना है। इस सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको हियरिंग इनहेंसमेंट इस टाइप का सेटिंग दिखाई देगा, ये वाला। इस पे टैप करना है। इस पे टैप करने के बाद यहाँ पे आपको म्यूट ऑल साउंड्स ये दिखाई देगा। अगर ये इस तरीके से ऑन किया हुआ है तो इसको सिंपली ऑफ कर देना है। इसको ऑफ करने के बाद ओवरऑल आपके फोन का साउंड इनेबल हो जाएगा। इसके बाद भी अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करके फिक्स स्पीकर डिसेबल ईयरफोन ये एप्लीकेशन सर्च कर लेना है और इसको इंस्टॉल कर लेना है। ये ऐप इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर में दिखाई देगा पहला ऑप्शन, सेट आउटपुट टू स्पीकर। तो सिंपली इसको सेलेक्ट कर लेना है और ओके कर देना है। इतना करने के बाद एक बार आपको अपने मोबाइल को रिस्टार्ट भी कर लेना है। कई बार जो माइनर ग्लिचेस होते हैं, मोबाइल में टेम्पररी कोई एरर आता है तो वो रिस्टार्ट करने से प्रॉब्लम फिक्स हो जाता है। तो आप अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट भी कर लोगे।